अस्सलाम वालेकुम गाइस। मैं आया हुआ हूँ अभी इधर मलिर की तरफ और मॉडल कॉलोनी में, क्योंकि बाइक का हो गया है सत्यानाश और अब बाइक होती है मैकेनिक को बनाने। अब भी आप इसकी हालत देख लें ये कैसी है, बाइक की जो बनवाने आया हूँ, और बाद में इसकी हालत देखिएगा कि जब बन जाएगी तो ये कैसी रहेगी। बहुत गर्मी है भाई, आज भी बहुत गर्मी है। भाई लेडीज को तो यहाँ बिठा दो साइड में, यहाँ बिठा दो अंदर, इधर ले आओ अंदर। ये बाइक के एक एक पुर्जे खोल के अलग कर रहे हैं। आज वाकई में बहुत गर्मी है, लोग परेशान हैं गर्मी से। धूप का आलम ये आप खुद देख सकते हो। गाइस ये बाइक पूरी तैयार हो गई थी कल, लेकिन तेज़ बारिश होने की वजह से कल जो है दिखा ना सका। बाइक का एक एक पुर्जा जो है अलग से धुला था, अलग से वॉश हुआ था, लेकिन शाम को जब बाइक तैयार हो गई और लेके आना पड़ा और बारिश हो गई तेज़, तो फिर वो मैं उस वक्त आपको दिखा नहीं सका, इसलिए अगले दिन सुबह में ये वीडियो बन रही है। इसका आगे का मडगार्ड अभी लगा नहीं है, वो लगेगा।